सूर्य क्षितिज पर फूटता है, पहाड़ के रास्ते को जीवंत नारंगी और सोने में नहलाता है। राजा रसालू अपने घोड़े को आगे बढ़ाता है, जो शानदार भोर के खिलाफ एक सिलहूट है। संकरी राह खतरनाक ढंग से मुड़ती है, जो सवार और घोड़े दोनों के लिए एक चुनौती है। उसका चेहरा गुस्से का मुखौटा है, दृढ़ संकल्प हर रेखा को मजबूत कर रहा है। प्रत्येक कदम राजसी पृष्ठभूमि के खिलाफ उनके अटूट संकल्प की गूंज है। राजा रसालू पहाड़ की चोटी पर चढ़ता है, उसका सिलहूट चमकदार आकाश के खिलाफ स्पष्ट है। उसके सामने काले विशालकाय का दुर्जय किला खड़ा है, जो भय का स्मारक है। हवा काले विशालकाय की भयानक हंसी की ठंडी गूंज को ले जाती है। किला शांत खड़ा है, मानो राजा रसालू के आने का इंतजार कर रहा हो। हवा प्रत्याशा से गूंज रही है। पहाड़ की चोटी आसन्न टकराव के लिए एक मंच है। राजा रसालू काले देव के किले में प्रवेश करता है। काला दानव सिंहासन पर बैठा है। राजा रसालू की रानी उसके पास खड़ी है। रानी की आंखों में फरेब है। काले दानव के महल में काला दानव जादू करता है। रहस्य से वातावरण भरा हुआ है। रानी राजा रसालू को धोखा देने की कोशिश करती है। राजा रसालू का निर्णायक उत्तर, मुझे धोखा नहीं, केवल सच चाहिए। सच्चाई की तलाश में एक भावनात्मक पल। किले के अंदर राजा रसालू का क्रोध गूंजता है, क्योंकि वह अपनी तलवार को ठंडी पत्थर की फर्श पर मारता है। प्रभाव गूंजता है, किले की नींव को हिला देता है। गुस्से की ताकत से प्राचीन पत्थर कराहते हुए धूल और मलबा बरस रहा है। प्रभाव के बिंदु से शक्ति का एक उछाल निकलता है, जो हवा में झिलमिलाती तरंगों के रूप में दिखाई देता है। जादू टूट जाता है। राजा रसालू के अवज्ञा और शक्ति के कार्य से चकनाचूर। जादू टूटता है और रानी भ्रम से मुक्त हो जाती है। वर्णन कहता है, पहाड़ की चोटी पर राजा रसालू और काला दानव तूफान के बीच भिड़ते हैं। बिजली उनकी लड़ाई के गुस्से को उजागर करती है। काला विशालकाय की छाया राजा रसालू पर मंडराती है, जिससे पहाड़ कांपता है। हर प्रहार के साथ चिंगारियां उड़ती हैं। राजा रसालू की आंखों में दृढ़ संकल्प को उजागर करती हैं। बिजली की चमक ने किनारे पर शक्ति और निराशा के क्रूर नृत्य को रेखांकित किया। इस भाग्यशाली दिन पर क्षेत्रों का भाग्य दांव पर होने से हवा ऊर्जा से भर जाती है। पहाड़ की चोटी पर राजा रसाल विजयी होकर खड़ा है। उसकी शक्तिशाली मार ताजी हवा में गूंज रही है। काला देव पराजित होकर नीचे अंतहीन खाई में गिर जाता है। उसका आकार हर पल छोटा होता जाता है। राजा रसालू के चारों ओर हवा गरजती है। काला देव की फीकी हताश चीख को ले जाती है। यह लड़ाई अभी खत्म नहीं हुई है। राजा, काला देव की आवाज, हालांकि दूर से, भयावह खतरे के साथ गूंजती है। राजा रसालू का भाव सख्त हो जाता है। उसकी आंखें काला देव की वापसी के किसी भी संकेत के लिए क्षितिज को स्कैन करती हैं। सूर्य पर्वत शिखर पर लंबी छाया डालता है, जो अभी अभी हुए युद्ध का मूक प्रमाण है।